हे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल DTH प्लस मोबाइल सॉफ्टवेयर ट्रिक्स में। और आज दोस्तों हम इंटेक्स के होम थिएटर में BT चिप इंस्टॉल करेंगे। इस चिप को लगाने पर हमारा होम थिएटर मोबाइल के साथ कनेक्ट होकर चलने लगता है और हमें ऑक्स केबल की जरूरत नहीं पड़ती है। दोस्तों, BT चिप को कैसे फिट करते हैं और ये कितने वोल्टेज पर वर्क करती है, इसके लिए दोस्तों आपको वीडियो पूरा देखना है। और जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी दोस्तों को मिल सके। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमें अपने होम थिएटर के सभी स्क्रू ड्राइवर की सहायता से खोल लेने हैं। दोस्तों, ये हमारे होम थिएटर की VT चिप है। इस चिप को लगाने के लिए हमें 7805 रेगुलेटर IC की ज़रूरत पड़ती है। इस चिप को लगाने का तरीका मैंने इस वीडियो में चित्र में मार्क कर बता रखा है, इसलिए आप वीडियो को ध्यान से देखें और कहीं से स्किप ना करें। अगर आप स्किप कर वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा यह BT चिप कैसे लगाई जाती है। BT चिप सेट कर लेने के बाद हम अपने होम थिएटर को फिर से स्क्रू लगाकर बंद कर लेंगे।
होम थिएटर बंद कर लेने के बाद हम इस होम थिएटर के सभी छोटे स्पीकरों को लगाकर इसको पावर ऑन कर अपने मोबाइल के साथ ब्लूटूथ द्वारा कनेक्ट करके इसमें म्यूजिक प्ले कर देखेंगे। अगर दोस्तों ये वीडियो वाकई आपके लिए काम का है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दें